मेरा नाम डॉक्टर राहुल कुमार शर्मा है। मैं नेताजी सुभाष मेडिकल कॉलेज में मेडिसिन डिपार्टमेंट में कंसल्टेंट के रूप में कार्य कर रहा हूं और मैं वहां पिछले 8 सालों से कार्य कर रहा हूं। साथ ही साथ मैं पटना में रिजर्व बैंक इंडिया के डिस्पेंसरी में भी एज ए मेडिकल ऑफिसर काम करता हूं। आज हम लोग कुछ कफ के बारे में जानने के लिए यहाँ पर बैठे हैं, खास करके कफ इन इम्यूनो कम्प्रोमाइज पेशेंट। सबसे पहले हम लोग ये जानेंगे कि इम्यूनो कम्प्रोमाइज किसको बोलते हैं। अगर किसी का इम्यून सिस्टम कम हो जाता है, दो प्रकार से होते हैं। एक होते हैं जो हम लोग में इनहेरिटेड होते हैं और एक होता है एक्वायर्ड होता है। मतलब तो जैसे एक्वायर्ड में किन्हीं को कैंसर की बीमारी हो जाए या फिर कोई दवा के कारण हो रहा हो, उसमें ये कॉम्प्रोमाइज होगा। दूसरा है एक्वायर्ड, मतलब ये वंशानुगत हो गया, जिसे हम जेनेटिक कहते हैं। उसके बाद अब हम लोग ये जानेंगे कि खांसी के किसी को कफ या खांसी हो रहा है तो उसमें हम लोग कौन कौन सा सिम्टम्स से ये करेंगे कि मुझे डॉक्टर के पास जाना है या ये हमारे लिए कितना नुकसानदेह हो सकता है। इम्यूनो कम्प्रोमाइज और फिर दो टर्म आते हैं खांसी के ये पर। एक इम्यूनो कम्प्रोमाइज है और दूसरा इम्यूनो कम्प्रोमाइज है। ये दोनों में हम लोग को पहले डिफरेंस देखना होगा कि दोनों में डिफरेंस क्या होता है। जब किसी को कोई डिजीज की वजह से इम्यूनिटी लो हो जाता है उसे हम लोग इम्यूनो कम्प्रोमाइज बोलते हैं। जैसे हम लोग में कोई बीमारी हो जाए, HIV हो जाए, डायबिटीज हो जाए, या फिर हम लोग कुपोषण यानी माल न्यूट्रिशन हमारा खाना पीना का कमी कमी के कारण होता है। दूसरा हो गया इम्यूनो सप्रेस। जब दवा के ट्रीटमेंट के कारण कोई हम पे साइड इफेक्ट हो और जिसके कारण हमारा सिस्टम में प्रॉपर काम ना करे, वो स्टेट को हम लोग बोलते हैं इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज। ये बहुत सारे, जैसे कोई ऑर्गन का ट्रांसप्लांट होगा या उस केस में भी ये उस तरह का, या कोई कोई दवा चलते हैं उसके कारण ये हो सकता है। दोनों का मतलब यही होता है, या इधर इम्यूनो कम्प्रोमाइज और इम्यूनो सप्रेस, दोनों का मतलब ये हुआ कि हमारा बॉडी का जो प्रतिरोधक क्षमता है वो कम होता जा रहा है। अब खांसी में दिक्कत क्यों होती है इस ग्रुप के लोगों में? मुझे हेल्दी लोगों में छोटी सी खांसी के लिए मुझे बहुत ज्यादा, हम लोग कुछ कारण, जो खांसी के बारे में कुछ कारणों के बारे में हम लोग जानकारी हासिल करेंगे। वो जैसे कुछ इम्यूनो कम्प्रोमाइज लोगों में खांसी का कुछ सामान्य भी होते हैं और कुछ विशेष कारण भी हो सकते हैं। अब पहले हम लोग सबसे पहले ये जानेंगे कि जैसे सामान्य कारण क्या क्या हो सकता है। आए दिन सर्दी या फ्लू या सामान्य निमोनिया में खांसियों का प्रकोप बढ़ता है। उसके बाद ये बहुत सारे हमारे अपॉर्चुनिस्टिक इन्फेक्शन होते हैं जो समय समय पर होते हैं। जैसे PCV होता है, जिसको निमोसाइटिस निमोनी बोलते हैं। उसके बाद एक फंगल इन्फेक्शन होता है जो होता है एस्परजिलस। ये भी एक कफ का कारण हो सकता है। और उसके साथ कुछ वायरस ऐसा है जो हमें काफी लंबे समय के लिए, मतलब वो काफी गंभीर हो सकते हैं। उसमें से कुछ वायरसों का नाम मैं बता रहा हूँ, जैसे इन्फ्लुएंजा वायरस हो गया, RSV वायरस हो गया, एडिनो वायरस हो गया, CMV साइटोमेगालो वायरस हो गया। कोरोना वायरस के बाद भी आपका खांसियों का में काफी इजाफा हुआ है। उसके साथ ही पोलियो वायरस में भी ये खांसी का केस देखा जाता है। उसके बाद ये हो गया आपका जो कम्युनिकेबल हो गया, और जो नॉन कम्युनिकेबल कारण है, जैसे जिसे हम लोग गैर संक्रमण बोलते हैं, वो हो गया फेफड़े में पानी भरना, जैसे जिसे पल्मोनरी एडमा बोलते हैं। ये TB के केस में भी हो सकता है, बाकी दूसरे भी ये से होंगे। कुछ दवाओं के दुष्प्रभाव के कारण इस तरह से फेफड़े में हम लोग का फेफड़ा को नुकसान पहुंचता है, जिसके कारण ये बीमारी हो सकता है। फिर बहुत सारा हम लोग रेडिएशन थेरेपी, जो कैंसर का हम लोग थेरेपी लेते हैं, उसके कारण भी बहुत सारे फेफड़े का नुकसान होता है। साथ में बहुत सारे ट्यूमर में भी हमारे फेफड़े में बहुत सारे बैक्टीरिया अफेक्ट करते हैं, जिसके कारण हमारा फेफड़ा नुकसान पहुंचता है और उससे खांसी में इजाफा होता है। उसके बाद कुछ लक्षण और भी हैं, जैसे कभी कभी किसी को सूखी खांसी होती है, किसी को कफ वाली होती है, उन्हें सांस लेने में किसी को ज्यादा तकलीफ होती है। रात में सोए सोए उन्हें अचानक उठकर खिड़की की तरफ सांस लेने के लिए जाना पड़ता है। कभी किसी को हल्के बुखार हो सकता है, थकान या कमजोरी, दिन भर आलस होता है, सीने में दर्द हो सकता है। साथ ही कभी कभी बहुत बार पेशेंट को खांसी में कफ के साथ साथ खून भी आता है। ऑक्सीजन का लेवल उनके शरीर में देखने पर कम रहता है और सांसें भी उनके तेज रहते हैं। ये सब कुछ लक्षण है जो आए दिन कफ में के साथ ये मिलते हैं। करना नहीं होता है, वो खुद ब खुद ठीक हो जाते हैं। लेकिन ये दो प्रकार के लोग जो हैं उनको हमारे खांसी के लिए लेकर हमें विशेष सचेत रहना होगा। खांसी का प्रॉब्लम कब कब होती है? साधारणतः हम लोग, एक निमोनिया का केस है,
ब्रोंकोलाइटिस हो गया जिसे हम लोग लंग के छोटे एयरवेज का इन्फेक्शन बोलते हैं, या फिर नेमोनाइटिस हो गया जिसमें हम लोग लंग के अंदर सूजन, साधारण भाषा में लंग के अंदर अगर कोई सूजन हो जाता है उसे हम लोग नेमोनाइटिस बोलते हैं। और सबसे बड़ी बात, इन पेशेंट में कोई भी सिम्टम्स क्लियर नहीं होता है, मोर और लेस कफ हर एक पेशेंट का एक जैसा ही रहेगा। अब कभी कभी बिना बुखार का भी कफ का लोगों में दिक्कत होती है। इसीलिए अगर खांसी किसी भी पेशेंट में 3-4 दिनों से ज्यादा रहे और ये वो खांसी नॉर्मल ट्रीटमेंट के बावजूद ठीक ना हो रहा हो, तो हमें तुरंत डॉक्टर के पास इसके लिए जाना चाहिए। क्या कारण है जिसके कारण इम्यूनो कम्प्रोमाइज पेशेंट में खांसी जल्दी ठीक नहीं होता है? इसके बहुत से कारण हो सकते हैं, जैसे सबसे मोस्ट कॉमन कॉज है फ्लू या निमोनिया। उसके अलावा कुछ हमारे बॉडी में अपॉर्चुनिस्टिक इन्फेक्शन होते हैं, जैसे HIV हो गए, या फिर एस्परजिलस इन्फेक्शन, फंगल इन्फेक्शन हो गया लंग्स में, उसके कारण ये हो सकता है। या फिर कुछ वायरल इन्फेक्शन हो गया, जैसे RSV हो गया, एडिनो वायरस हो गया, साइटोमेगालो वायरस हो गया। पोस्ट कोविड-19 भी ये कफ का हम लोग में आजकल आए दिनों पेशेंट में ये काफी संख्या में पाए जा रहे हैं कफ के केसेस। अब फिर दूसरा हो जाता है कि नॉन इन्फेक्शियस रीजन। ये मतलब कोई बिना इन्फेक्शन के कारण जो हुआ वो नॉन इन्फेक्शियस रीजन हो जाता है। ये जैसे किसी पेशेंट कैंसर से ग्रसित है और उन्हें रेडियोथेरेपी चल रहा हो या कीमोथेरेपी चल रहा हो, तो उनके कारण भी लंग का डैमेज होता है। फिर बहुत सारे दवा हैं, उनके साइड इफेक्ट से लंग का टॉक्सिसिटी होता है, जिन्हें पल्मोनरी टॉक्सिसिटी बोलते हैं। उस केस में ये होगा। फिर लंग का कैंसर का अगर दूसरे बहुत स्प्रेड हो चुका है, तब भी ये खांसी हमारा ठीक नहीं होगा। उसके बाद अगर बहुत बार हमारे लंग में पानी भर जाता है, जिसे हम लोग पल्मोनरी इडमा बोलते हैं, उस केस में भी हमारे खांसी हमेशा लंबे समय तक रहेंगे, और जब तक पानी का पूरा हम लोग फिलअप नहीं हो जाता, पानी सूख नहीं जाता है, तब तक ये खांसी परसिस्ट करेगा। अब सिम्टम्स जो हमें देखने को लायक है, अगर इनमें से कुछ हो तो सीरियस हो सकता है। नई या पुरानी खांसी हो, सांस लेने में दिक्कत हो रहा हो, बुखार या फिर लंबे समय तक बुखार रहना, कमजोरी हो, ठीक से खाने पीने में दिक्कत हो रही हो, खांसी के साथ साथ म्यूकस के साथ ब्लड या ज्यादा बलगम आ रहा हो, तब भी ये सब हमारे लिए चिंता की विषय है। किसी को छाती में दर्द होता हो, जलन जैसा महसूस होता हो, जब हम ऑक्सीजन का सैचुरेशन देखते हैं तो सैचुरेशन लेवल हमारा कम हो, तब हमें ये सिम्टम्स हमारे अलार्मिंग सिम्टम्स है हमारे लिए। हमें डॉक्टरों के पास कब मिलना चाहिए? अगर खांसी हमें 3 से 4 दिन से ज्यादा हमें रह रहा है, इधर वो सूखा खांसी हो या कफ वाला खांसी हो, दोनों केस में हमें 3-4 दिनों के बाद उपरांत अगर खांसी ठीक ठीक नहीं होता है, तो हमें डॉक्टर से मिलना चाहिए। इसके साथ साथ अगर कोई नया हमारे कोई तकलीफ होते हैं, नए सिम्टम्स आते हैं, या पुराने कोई सिम्टम्स हैं वो और भी बढ़ जाते हैं, तब भी हमें डॉक्टर के पास जाना चाहिए। अगर हमारे सांस ब्रीदिंग प्रॉब्लम हो रहे हैं, सांस लेने में मुझे तकलीफ हो रहा है, या हमें बहुत ज्यादा थकावट कमजोरी महसूस हो रहा है, बुखार लंबे समय से ठीक नहीं हो रहा है, तब भी मुझे डॉक्टर का सलाह लेना चाहिए। ये अब हम डायग्नोसिस के बारे में है, कफ का डायग्नोसिस हम कैसे करेंगे? इसके लिए डॉक्टर कुछ जरूरी टेस्ट करते हैं। जैसे सबसे नॉर्मल सा टेस्ट है ब्लड टेस्ट, या फिर इसमें हम लोग बैक्टीरिया ये देखते हैं कि बैक्टीरिया, वायरस या फंगल इन्फेक्शन है या कौन सा इन्फेक्शन है। उसके बाद फिर हम लोग स्पूटम का एग्जामिनेशन करते हैं, जिससे हम लोग खांसी का पता चलता है। दूसरा सबसे बेसिक जो इन्वेस्टिगेशन है वो एक्सरे करते हैं, जिसमें हम लोग लंग का एक्सरे करके देखते हैं। तीसरा फिर PCR पॉलीमरेज चेन रिएक्शन देखते हैं, जिसमें आपका वायरस और फंगस का हम लोग इस माध्यम के थ्रू डिटेक्ट करते हैं। फिर अगर कोई एंटीजन का हम लोग देखते हैं कि जैसे कोई फंगल इन्फेक्शन हो, उसमें एस्परजिलस या कोई भी उस तरह का है, तो उसके लिए हम लोग एंटीजन टेस्ट करके मालूम करते हैं। अब हम लोग इसका ट्रीटमेंट कैसे करते हैं वो हम लोग को देखना होगा। ट्रीटमेंट डिपेंड करता है कौन सा इसका पॉजिटिव एजेंट है, उसके मुताबिक ही हम लोग प्लान करते हैं कि हमें बैक्टीरियल है तो हम एंटीबायोटिक देंगे बैक्टीरियल इन्फेक्शन के लिए। अगर सोर्स ऑफ इन्फेक्शन फंगस है तो हम लोग फंगल इन्फेक्शन के लिए फंगल ड्रग्स देंगे। या फिर अगर कोई वायरल कॉज है इसका, तो उसके मुताबिक हम लोग एंटीवायरल मेडिसिन देंगे। फिर अगर बहुत ज्यादा है तो फिर हम लोग हॉस्पिटलाइज करके पेशेंट को अपने वहां पे सारा ट्रीट करेंगे। अभी कुछ नए नए खांसी के लिए कुछ नए नए ट्रीटमेंट आए हैं, जैसे एक मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज हो गए, फिर इम्यूनोग्लोबुलिन इंजेक्शन हम लोग देते हैं, इंटरफेरॉन गामा इंजेक्शन हो गया,
इस तरह का कुछ नए-नए टेक्नोलॉजी है, अगर लंबे समय से खाँसी किन्हीं को परसिस्ट कर रहा है और पुराने जो हमारे मेडिसिन है, उनसे अगर नहीं ठीक हो रहा है, तो हम लोग फिर इसके बेसिस पे उनका ट्रीटमेंट करते हैं। अब हमें ये देखना है कि इन सब चीज़ों से हम खाँसी का कैसे अपने और इन्फेक्शन होने से कैसे बचाव करें। तो सबसे पहले है कि हम लोग जो बहुत सारे के डेट में बहुत सारे वैक्सीन उपलब्ध हैं, जिनसे हम लोग इस खाँसी की शिकायत से बच सकते हैं। जैसे फ्लू वैक्सीन हमें लेना है, कोविड वैक्सीन लेना है, निमोनिया का वैक्सीन जो है वो हमें लेना है। और नॉर्मली लाइव वैक्सीन से हमें बचें और डॉक्टर से पूछने के बाद ही हम लाइव वैक्सीन लेंगे। उसके बाद फिर बहुत सारे प्रिवेंटिव मेडिसिन है, जैसे एचआईवी पेशेंट के लिए हम लोग डेली एंटीबायोटिक ले सकते हैं, जिससे हमारा कफ का दिक्कत ना हो। फिर इम्यून बूस्टिंग कुछ इंजेक्शन आते हैं, उससे भी हमारे जैसे फिलग्रास्ट्रीम हो गया, आईवीज़ अगर ज़रूरत हो तो डॉक्टर के मुताबिक डॉक्टर अगर एडवाइस करते हैं, तो हम ये दवा भी ले सकते हैं। उसके बाद फिर नेक्स्ट आता है हम लोग को अपने सफाई और हाइजीन पर ध्यान देना चाहिए। इससे भी बहुत हद तक हम अपने खाँसी को आए दिन काबू कर सकते हैं। सबसे पहला है हैंड वॉश, जिसके ज़रिए हम 20 सेकंड तक साबुन से प्रॉपर हम तरीके से अगर हाथ धोते हैं, इससे भी कुछ हद तक हम इन्फेक्शन से बचाव हो सकता है। एक दूसरा उसके बाद होता है सैनिटाइज़र, प्रॉपर वे में हम लोग हाथ को सैनिटाइज़ करें। इसमें सैनिटाइज़र में एटलीस्ट 60% अल्कोहल यूज़ हम लोग को सैनिटाइज़र यूज़ करना चाहिए। अपना जो हम टॉवेल है या हैंडकरचीफ वगैरह दूसरे को शेयर नहीं करना चाहिए। आपका जो हाउसहोल्ड का बहुत सारे चीज़ है जो डेली आप यूज़ कर रहे हैं, जैसे मोबाइल हो गए, घर का हैंडल, डोर हैंडल हो गए, उन सब चीज़ों का भी हमको प्रॉपर साफ-सफाई का ध्यान रखना होगा। फिर उसके के बाद आता है तीसरा जो स्टेप है, वो हम लोग जर्म से कैसे दूरी बनाएँ। तो इसमें बचने के कुछ कारगर तरीके इस प्रकार हैं, जैसे हम भीड़ में जाने से बचें। अगर भीड़ वाले जगह पे जाते हैं तो हम लोग प्रॉपर्ली अपने नाक को ढक कर रखें और इसके लिए हम लोग चाहें तो मास्क N95 या KN95 का यूज़ कर सकते हैं अगर उपलब्ध हो तो। फिर उसके बाद मिट्टी और पौधों के कॉन्टैक्ट में हमें डायरेक्ट आने से बचना चाहिए। बहुत सारी बीमारियाँ उनके कॉन्टैक्ट में आने से भी होते हैं। अगर आपके यहाँ कोई बहुत लोग आने वाले हैं तो विज़िटर्स को आप उनको मास्क पहनने का एडवाइस कर सकते हैं। उससे भी आपको खाँसी और जुकाम से बचने में सहायता हो सकता है। तो इस सारे आज के बातों से हम निचोड़ ये निकलता है कि इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज़्ड पेशेंट को छोटी खाँसी भी कभी-कभी बड़ी तकलीफ दे या बड़ी दिक्कत में डाल सकते हैं। जैसे उनमें सिम्पटम्स माइल्ड हो सकते हैं, पर वो रिस्क ज़्यादा हो सकता है। इस केस में हमें जल्दी ही जितना जल्द हो डॉक्टर का सुझाव लेना चाहिए और उससे संपर्क कर बाकी जो भी डॉक्टर का एडवाइस हो उसके मुताबिक जाँच कराते हुए सारा दवा और जो भी प्रॉपर उनका हाइजीन से रिलेटेड या और भी जो उनका सुझाव हो उसे हमें मानना चाहिए। फिर उसके साथ-साथ हमें वैक्सीन प्रॉपर टाइम पर जो भी वैक्सीन है या इम्यूनो बूस्टिंग थेरेपी के लिए जो एडवाइस किया जाता है, उसे हमें करना है और बाकी जो चीज़ है उनका सही इस्तेमाल करते हुए हम खाँसी को अपने हद तक काबू में कर सकते हैं।